दोस्तों आज हम इस मोबाइल को रिपेयर करेंगे। ये वीवो कंपनी का है और ये मोबाइल चार्ज नहीं हो पा रहा है। अब इसके चार्ज ना होने के क्या कारण हो सकते हैं आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा। अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं तो इसका जो चार्जिंग जैक है, फिलहाल मुझे इसकी कंडीशन सही लग रही है, यानी कि ये डैमेज तो नहीं है। तो जो भी रहेगा प्रॉब्लम, यहाँ पर आपको मैं पूरा इसका सॉल्यूशन बताऊंगा। और यहाँ पर वीवो के बहुत सारे मॉडल हैं या फिर कई सारे अलग अलग कंपनी के मोबाइल हैं। सभी को खोलने का अलग अलग तरीका है, लेकिन इसको खोलने का तरीका भी थोड़ा सा अलग है। तो यहाँ पर क्या होता है ना, इस साइड को और इस साइड को दो यहाँ पर कवर मिलते हैं, यानी कि ढक्कन मिलते हैं। एक तो कस्टमर ने ऑलरेडी यहाँ पर हटाया हुआ है या हो गया होगा, और एक इस तरीके से हट जाता है। ये भी ढीला ढाला सा ही लग रहा है और इसमें स्क्रू वगैरह इस तरह कुछ भी नहीं है। हो सकता है पहले कभी इसमें रिपेयरिंग वगैरह का काम हुआ होगा। तो यहाँ पर क्या होता है ना, यहाँ पर आपको जो भी स्क्रू मिल रहे हैं वो सभी के सभी आपने खोल लेने हैं। और दोस्तों एक चीज़ आपको यहाँ पर मैं बता दूँ, जब भी चार्जिंग से रिलेटेड इशू आता है, ज़रूरी नहीं कि इसका आपका जैक ही ख़राब हो, कई सेक्शन में फॉल्ट हो सकता है। तो इसलिए प्रॉपर आपको बता दूंगा। तो यहाँ पर भाई ऑलरेडी यहाँ पर स्क्रू जो थे वो है नहीं, यहाँ पर थे, मैंने खोल लिए हैं। इसके बाद अब अगला स्टेप आता है इसको खोलने का। लेकिन एक चीज़ और है, यहाँ पर इसको भी खोलना रहेगा। खोल के इसको भी अलग कर लेते हैं। चलिए, जिसको ये खोलना आता था अच्छी बात है, नहीं आता था तो मैंने आज आपको बता दिया। अगर दोनों यहाँ पर कवर लगे रहेंगे तो काफ़ी लोगों को ना कंफ्यूज हो जाएगा भाई खोलते कैसे हैं। तो आपको हर चीज़ पता होनी चाहिए, खोलने से लेकर पैक करने तक का। तो यहाँ पर मैंने इसको खोल लिया है। अब यहाँ पर देखिए, कुछ मोबाइल्स पर क्या होता है, फिंगरप्रिंट यहीं पर अटैच रहता है, किसी किसी में आपको ऐसे मिल जाएगा बैक पैनल के साथ में अटैच। तो उसको आपने इस तरीके से खोलना रहेगा। इसका ये पत्ता है, खुल जाता है। और यहाँ पर भाई ये जो बैटरी है, ये इसकी तो नहीं है, इतना तो कंफर्म है। हो सकता है कस्टमर ने पहले बैटरी वगैरह है ना करवाया हो। देखिए तो लोकल बैटरी लग रही है। चलिए जो भी है, बैटरी भी अभी ये चेक कर लेंगे अपन। लेकिन भाई कस्टमर बोला था कि इसमें मोबाइल चार्ज नहीं हो पा रहा है, तो इसी बैटरी के साथ वो कुछ टाइम तक चलाता रहा। चलिए, लेकिन भाई जुगाड़ ज़बरदस्त करा हुआ है। तो जिन्होंने ये बैटरी डाली होगी, अगर वो परफेक्ट साइज़ की या फिर परफेक्ट इसी की डालते तो बेटर था। ऐसे पत्ता मोड़ तोड़ मरोड़ के इस तरीके से नहीं लगाना पड़ता। चलिए जो भी है भाई। अब यहाँ पर जो चार्जिंग जैक का जो सेक्शन है वो ये वाला है, तो इसे अपन खोलेंगे। हमारे पास कुछ टाइम पहले एक ऐसा मोबाइल आया हुआ था जो बहुत बुरी तरीके से डैमेज किया गया था। एक छोटा सा प्रॉब्लम था, आसानी से सॉल्व हो जाता जिस मैकेनिक को दिखाया था, बट उसने तो पूरी तरीके से डैमेज किया हुआ था। और यहाँ पर देख सकते हैं, ये मेरे ख्याल से ऑलरेडी रिपेयर हुआ है। कंपनी इस तरीके से टेप लगा के नहीं देती है, ये तो सभी को पता होगा। ये देखिए, जब भी मेरे पास वीवो के हैं और ओप्पो के हैं, कुछ ऐसे मॉडल होते हैं जिनमें ये पत्ते वाला चार्जिंग जैक होता है। जब निकालना नहीं आता कुछ लोगों को, तो वो क्या करते हैं, पत्ता काट देते हैं और वहाँ पर जंपर कर देते हैं। ये बहुत, मैं कहूँगा कि भाई ये बहुत गलत आपका ये तरीका है, ऐसा मत कीजिए। और यहाँ पर हाँ ये सही सलामत है, लेकिन ये तरीका बहुत बेकार है। जो आप पत्ता काट के चार्जिंग जैक इस तरीके से लगाते हैं, वो बहुत बेकार तरीका है। आप एक सिस्टम वाइज काम नहीं कर रहे हैं, आप उस चीज़ को डैमेज कर दे रहे हैं। गलत तरीका है। अब यहाँ पर भाई आप खुद देख सकते हैं कि चाह कर भी यहाँ पर कस्टमर डाटा ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पर डाटा की पिन तो लगी ही नहीं है। चलिए, कस्टमर नॉर्मल बंदा है, उसको डाटा ट्रांसफ़र वगैरह की ज़रूरत पड़ती भी नहीं है। लेकिन जिनको पड़ती है, जो ज़्यादा एडवांस लोग होते हैं, जिनको ज़रूरत पड़ती है, उनके लिए ये चीज़ बाद में प्रॉब्लम हो सकती है। अब यहाँ पर सबसे पहले वोल्टेज चेक करेंगे। जो हमने यहाँ पर कनेक्ट करा है, वोल्टेज आ रही कि नहीं ये चेक करेंगे। वोल्टेज यहाँ पर नहीं आ रही, इसका मतलब ये है कि भाई एक सेकेंड, यहाँ पर ये निकला हुआ है इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पर वोल्टेज आ रही है, और देखिए यहाँ पर ये देखिए ये जंपर इस तरीके से यहाँ से निकला हुआ है, तो यहाँ पर वोल्टेज नहीं मिल पा रही थी। जैसे मैं यहाँ पर अटैच करता हूँ तो यहाँ पर वोल्टेज मिल रही है। एक सेकेंड,
जैक यहाँ पर जुगाड़ तरीके से बैठा तो रखा है, लेकिन प्रॉपर यहाँ पर सोल्डरिंग ना होने की वजह से ये निकल गया था। चलिए इसको मैं एक बार सही तरीके से ना यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेता हूँ। अगर आप लोग देखना चाहे तो देख सकते हैं, बड़ा ही जुगाड़ तरीका यार। काफ़ी लोग को रिपेयर करना नहीं आता, इस तरीके से लगाते हैं। क्या आपके मोबाइल में भी ये प्रॉब्लम इस तरीके से किसी ने रिपेयर करते समय खड़ी करी हो? बताना ज़रूर। इस तरीके के कुछ फर्जी टाइप के मैकेनिक ना हर जगह मिल जाते हैं, जो कुछ न कुछ नुकसान कर ही देते हैं। चलिए चेक करते हैं एक बार बैटरी वैटरी लगा के। दोस्तों यहाँ पर थोड़ी देर इसको चार्ज पे रखने के बाद प्रॉपर चार्जिंग तो ले रहा है, लेकिन एक चीज़ इसमें हमेशा रहेगा, डाटा ट्रांसफ़र इस सिचुएशन में नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसमें DPDM के पॉइंट यहाँ पर तोड़ दिए गए हैं, क्योंकि भाई पत्ते में अटैच रहते हैं। अब यहाँ पर कंडीशन क्या बनी, इस पूरे पत्ते को चेंज करना पड़ेगा। देखिए अगर कस्टमर बोलता है तो मैं पत्ता चेंज कर दूंगा, नहीं बोलेगा तो कोई बात नहीं, क्योंकि खर्चा इसमें पड़ेगा ही पड़ेगा। अब यहाँ पर हाँ एक चीज़ है, चार्जिंग जैक फिर से ख़राब ना हो, इसके लिए मैं एक छोटा सा काम यहाँ पर करूँगा, वो भी मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप क्या कीजिएगा। और थोड़ा सा आपको एक एडवाइस दे देता हूँ, अगर आप जंपर मारना चाहें यहाँ से यहाँ तक जंपर मार सकते हैं, लेकिन भाई खुले जंपर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती हैं, इसलिए प्रॉपर आप चार्जिंग पत्ते का ही ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो बेटर होगा। जो इसमें चार्जिंग जैक भाई लगा के जो जिन्होंने रखा हुआ है, यानी कि जो मैकेनिक इतने महान टाइप के थे, उनने लगा रखा है ये वाला चार्जिंग जैक, जो कि इसमें नहीं लगना चाहिए कभी भी। इसमें चार्जिंग जैक हमेशा, मैं आपको बताता हूँ कौन सा वाला लगना है। पहले मैं इसको थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूँ, इस पॉइंट को देखिए क्लीन कर लिया है। चार्जिंग जैक इसमें लगता है ये वाला, इस तरीके से आपको 2 स्क्रू कसने वाला सिस्टम मिल जाता है। इसे चार्जिंग जैक अगर ये वाला लगाओगे ना तो बार बार बाहर को आएगा, इसको लगा लो कोई भी दिक्कत नहीं, बिल्कुल यहीं पे फिक्स हो जाता है। वीवो के मोबाइल पे, इस टाइप के मोबाइल पे हमेशा ये वाला चार्जिंग जैक लगाया जाता है, ताकि भाई ये जो स्क्रू है इस पर प्रॉपर कस जाए और ये चार्जिंग जैक कभी बाहर को निकले ना। इस तरीके से मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। इस तरीके से यहाँ पर स्क्रू कस दिए जाते हैं, तो ये चार्जिंग जैक इस कंडीशन में भी कभी बाहर नहीं आएगा, बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, बिल्कुल बढ़िया तरीके से। देख लो बिल्कुल जेन्युइन तरीका रहता है। यहाँ पर देखिए ये वाला चार्जिंग है क्या ना, बाहर हल्का सा थोड़ा सा खिंचाव पड़ेगा, बाहर को आ जाएगा। तो इस तरीके से अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम हो गई है, तो बाद में जब जैक दोबारा प्रॉब्लम करता है तो ये वाला जैक लगवा लो, अगर पत्ता चेंज नहीं करना चाहते हो तो। और बात रही वही डाटा ट्रांसफ़र की, तो भाई डाटा ट्रांसफ़र के लिए आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, इसके लिए आपको पूरा पत्ता ही चेंज करना पड़ेगा। हो सकता है पत्ते का प्राइस ज़्यादा हो, काफ़ी लोग होते भाई बोलते कि हाँ लगवा लो, लेकिन काफ़ी लोग बोलते कि यार पैसा नहीं है, ऐसे ही जुगाड़ बना लो। तो दोस्तों फाइनली इसमें हमने जंपर लगा लिया है, जो DPDM का था उसका भी अपन जंपर मार चुके हैं। बहुत ही ध्यानपूर्वक मैंने देखा, मैंने कहा भाई खुला ही है तो पत्ता वत्ता तो चलिए वो तो बात की बात है, मिले ना मिले, ओल्ड मॉडल है, मुश्किल है मिलना, लेकिन हमने कहा चलिए इसमें DPDM के भी हम मार लेते हैं जंपर। तो ध्यान से ट्रैक करा तो यहाँ पर DP और DM के पॉइंट्स मुझे मिल गए थे। सबसे पहले आपको मैं समझा देता हूँ, ये पॉजिटिव का है, जो कि 5 वोल्ट पॉजिटिव का, जो कि आप यहाँ से इंसर्ट करते हैं 5 वोल्ट पॉजिटिव का, ये डाटा माइनस का, ये डाटा प्लस का, और ये नेगेटिव का यानी कि ग्राउंड का। और एक इसमें बीच की पिन है, ये खाली रहेगी, यानी कि यहाँ से चौथे नंबर की पिन खाली रहती है। वो इसलिए खाली रहती है क्योंकि इसमें कोई भी कनेक्शन नहीं होता। यहाँ पर देखिएगा पहला वाला VCC का है, दूसरा वाला डाटा नेगेटिव का है, डाटा नेगेटिव का है दूसरा वाला, तीसरा वाला डाटा पॉजिटिव का है, और जैसे देखें तो चौथा वाला यहाँ पर खाली है, NA खाली है, और पांचवा ग्राउंड यानी कि नेगेटिव का है। बस इसमें हो गए सारे जंपर। अब इसमें पेन ड्राइव वगैरह जो भी इंसर्ट हो गया वो चलेगा प्रॉपरली। अभी आप इसको ऊपर नहीं रखना है, इसमें अपन ग्लू वगैरह डालेंगे और उसको सही तरीके से पैक कर देंगे। लेकिन एक चीज़ हमेशा बोलूँगा कि भाई
ऐसे फ्रॉड मैकेनिकों से बचिए। मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन भाई किसी कस्टमर के साथ ऐसा फ्रॉड करना, उसके मोबाइल को बर्बाद करना गलत है। अगर आपको नहीं आता छोड़ दीजिए। पत्ते वाले जैक में हमने बहुत सारी वीडियो बनाई है, उनको देख के सीखिए। अगर आप देख रहे हैं तो जिनको नहीं आता वो लोग सीख सकते हैं, लेकिन ऐसे पत्ता काटना ये एक सॉल्यूशन नहीं होता है। आप हर प्रकार के जैक रखिए। अगर आपके पास जैक नहीं है तो जुगाड़ तरीके से ना मत कीजिए। अब ये जैक लगाने का क्या यहाँ पर तात्पर्य होता है, ये जैक लगाने का यहाँ पर क्या तुक बनता है। ये फिटिंग का जैक है ही नहीं, ये जैक लगता है इस पर, ये वाला लोक वाला। हमने 30 प्रकार के चार्जिंग जैक होने चाहिए करके एक वीडियो बनाया था, तो वो वीडियो आप देखिए। 30 प्रकार के चार्जिंग जैक आपके पास कम से कम होनी चाहिए। होने के लिए तो ऐसे 100-150 चार्जिंग जैक होते हैं अलग अलग प्रकार के। हर डिवाइस का अलग अलग चार्जिंग जैक होता है। एक ऐसे चार्जिंग जैक भी आते हैं जो खांच वाले होते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ऐसे भी चार्जिंग जैक आते हैं, देखिए इतने बड़े बड़े जिसके पॉइंट्स होते हैं। ये रियलमी पे लगता है, वो तक हमने रखे हुए अपने पास। देखिए किस टाइप के चार्जिंग जैक हैं। अब इसमें भी लोग जुगाड़ कर देते हैं, बताइए। लेकिन जो भी है ऐसा न करें। लोग बहुत मेहनत से पैसा इकट्ठा करते हैं, मोबाइल लेते हैं, छोटी सी खराबी ठीक करने के लिए आपके पास आए तो आपने कर दिया उसका सत्यानाश। नहीं करना है ऐसा कभी किसी के साथ। चलिए ये काम हो गया है। ज़्यादा बातें नहीं करते हुए आपको बोर भी नहीं करना चाहूँगा, लेकिन कुछ चीज़ें हैं मन की भड़ास से निकालनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि यार जब हमारे पास रिपेयरिंग के लिए आता है मोबाइल की ऐसी हम कंडीशन देखते हैं तो मन हमारा भी उदास होता है कि हाँ किसी गरीब व्यक्ति के साथ ऐसा फ्रॉड हो जाए तो बहुत ज़्यादा दुख होता है। अब यहाँ पर हमें ग्लू भर ले देना है इसको, ताकि ये पॉइंट बाद में ढीले न पड़े। इस तरीके से आप ग्लू भर दें। इसको पक्का करने के लिए बस हो गया, बिल्कुल फिक्स। ओपन नहीं होंगे पॉइंट्स, कभी भी ओपन नहीं होंगे। ऐसे करके ग्लू वगैरह भर के पॉइंट कभी ओपन नहीं होते हैं। जब ये सूख जाएगा तब हम इसके ऊपर इसको लगाएंगे। अगर इसको बिना सूखे लगा दूंगा तो इधर पे चिपक जाएगा, इसलिए जब तक ये सूखेगा नहीं तब तक हम यहाँ पे इसको ऐसे रखेंगे। तो चलिए एक बार आपको चार्ज करके दिखाता हूँ। एक बार मैं यहाँ पर स्क्रू कस लेता हूँ। वैसे स्क्रू बाहर से आएंगे, लेकिन अभी ऐसे ही, क्योंकि ये चार्ज लगाते इसमें हिल जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पर स्क्रू कस लेता हूँ फिलहाल। चलिए फिलहाल जब तक ये सूखेगा नहीं तब तक हम इसको लगाएंगे नहीं। बड़ी तसल्ली से हम आपको सिखाते हैं, बताते हैं। तो आई होप कि आपको हमारी वीडियोस पसंद भी आती होंगी, है ना। अभी प्रॉपर चार्जिंग ले रहा है और धीरे धीरे एम्पियर उठाना शुरू करेगा। 1-1.5 एम्पियर तक पहुंचेगा और प्रॉपर चार्जिंग ले लेगा। चलिए ये देखिए लोगो आ रहा है और धीरे धीरे एम्पियर उठाएगा ये। अभी तो बैटरी बहुत ज़्यादा डाउन है इसकी। जब तक बैटरी का वोल्टेज 3.8 वोल्ट तक नहीं आ जाता तब तक ऐसे लोगो दिखाएगा, फिर धीरे धीरे चार्ज करना स्टार्ट करेगा। चलिए कुछ देर वेट करता हूँ, उसके बाद वीडियो को एंड भी कर लेता हूँ। छोटा सा स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा जब यहाँ पर थोड़ा सा बैटरी चार्ज हो जाएगा। उसके बाद में वीडियो पसंद है तो लाइक करके शेयर करना ना भूलिए। टेक केयर।